tanggung jawab anak harus terkena. Thank you.
cadena, de licença. Tudo bem. O bem me conta. आई बर्नी रोड से जो आता है आपको बर्नी रोड से और इधर मैंने दो अलग अलग बड़ा पैसा था आके बर्नी रोड से और अपना समय रेडिएटर से अपना उलांग से उलांग के सामने था भी जो निकल साइड के सामने खुला हुआ वो आके इधर आता और विनायक नगर एरिया का भी पूरा इधर आता ये 14.5 ml ये क्या है फर्स्ट वहाँ पर आता होटल वहाँ से एक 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 प्रोसेस करके लास्ट अच्छा पानी बन जाता अच्छा पानी गार्डन के यूजेज खेती बाड़ी के यूजेज वहाँ तक अच्छा होता है। आप ड्रिंकिंग के लिए बोल तो कर सकते लेकिन अपने पास रख दुबई अरब कंट्रीज में मिडिल कंट्री से वहाँ भी यूज़ करते उसको भी रिसाइकिल करके यूज़ करके मिनरल वाटर बनाते हैं लेकिन अपने पास जो अवेलेबल का वाटर है तो उसके आप जो बोले तो अगर वो करने से और एक्सपेंसिव होता है वो बहुत कॉस्टली होता है तो मतलब बाहर सेफ वाटर छोड़ना ऐसा गंदा पानी नहीं छोड़ना तो सेफ वाटर करके छोड़ना तो जो सेफ वाटर तक करते हैं वहाँ तक ट्रीटमेंट होता है 14.5 ml और सबसे बड़ा ये सेकंड है STP 2 STP 1 के पास जो करते वो इससे डबल से ज़्यादा कैपेसिटी दैट इज मेन वहाँ पे जाएंगे तकरीबन सिटी का वहीं से Thank you.
88 ఎకరాలు, 98 ఎకరాలలో 18 ఎకరాలు వేస్ట్ గోదరేజ్ బిట్వీన్ 70 and 80 ఎకరాలు తమ్ముడు మళ్ళీ నుంచి పెట్టి పెట్టాం. ఇక్కడ నుంచి ఏంటంటే ఇది కూడా మనకు 4-5 ఎకరాలనే ఉంటుంది. ఫర్దర్ ఎక్స్పాన్షన్ కోసం కూడా మనం పెట్టాం. ఇది కంప్లీట్ గవర్నమెంట్ అన్నట్టు మనం ఎక్స్పెక్ట్ చేసాం. అంటే మేము రాకముందు అక్వైర్ చేసాం, ఫస్ట్ అక్వైర్ చేసాం, డబ్బు మేము వచ్చినాక 24 కోట్లు వాళ్ళు ఎక్వైర్ చేసి పెట్టి డబ్బులు చేసాం. అంటే కొంత వాళ్ళు ఇచ్చింది, కొంత మేము ఇవ్వలేదు. 24 క్రోర్స్ నేను నా చేతితో చెప్పవచ్చు. ఇప్పుడు అందరికి ఇచ్చేసారు ఏమి ఒక్కళ్ళిద్దరు చిన్న వాళ్ళకు మనం ఇద్దరు కోర్టు కింద పోయి అవి తప్ప అందరికి ఇచ్చేసాం. ఇప్పుడు దీనికి దానికి బౌండరీస్ ఉంటాయి. కలెక్టరేట్ బిహెచ్కే దట్ సైడ్, ఇదంతా ఇక్కడ సైడ్. సో మీకు ఓపెన్ ఏదో ఓల్డ్ సిస్టమ్ ఏదైతే న్యాచురల్ ఇరిగేషన్ సిస్టమ్ ఏదైతే ఈ మొత్తం ఈ ల్యాండ్ అంతా కూడా మురికితో నిండి ఉంటుంది, ఎక్స్పోజ్ టు సన్. సో దాంతో మీకు ఇక్కడ ఇప్పుడు ఈరోజు బాగా పెరిగింది కదా ప్రైస్, అది అక్కడ ఉంటుంటే డౌన్ అయిపోతుంది మొత్తం జీరో. అంటే కంపు వాసన ఏమి కమ్ అయిపోయింది. ఎంబీబీఆర్ లాస్ట్ ఎక్కువ లాస్ట్ మిషనరీ ఎక్విప్మెంట్ దాన్ని
Thank you.
వాళ్ళనే స్వయంగా మీడియా సూత్రం అడిగి తెలుసుకున్నాం. మే జూన్ కల్లా అవన్నీ మేము పూర్తి చేస్తాం, ఎస్టీపీలు పూర్తి చేస్తామని చెప్పడం జరిగింది. మరి నగరంలో నన్ను ఎమ్మెల్యేగా గెలిపించి ముఖ్యమంత్రి గారు చేసినటువంటి పదే పదే సర్వేలు అగ్రభాగాన నన్ను నిలబెట్టి ఇంత ఇబ్బంది అయినా రోడ్ల తవ్వకంతో దుమ్ములేసినా ఇబ్బంది పాలైనప్పటి కూడా ఓపికతో సహనంతో నాకు మద్దతిస్తున్నటువంటి నగర ప్రజలందరికీ జీవితాంతరం నేను రుణపడి ఉంటా. ఎందుకంటే నేను మళ్ళీ 5 సంవత్సరాల తర్వాత ఏ విధంగా గెలవడం అని చెప్పేసి నేను పనిచేయడం లేదు. మీరు ఇచ్చినటువంటి 5 సంవత్సరాల్లో మీ మ్యాండేట్లో 50 సంవత్సరాలు మీరు నన్ను గుర్తుపెట్టుకునే విధంగా నేను పనిచేయాలనుకుంటున్నాను తప్ప ఇంకో దాని తర్వాత ఏం చేయాలని ఇంకా గెలవాలనే ఉద్దేశం నాకు కాదు. దాని తర్వాత ప్రజలే నిర్ణయిస్తారు. ఒక మంచి మనసుతో ఇచ్చినటువంటి సమయాన్ని ఏమాత్రం వృధా చేయకుండా 24 గంటలు కష్టపడి అధికారంతో సమన్వయమైన చేస్తా ఉన్నాం. కాబట్టి ఈ సహనానికి, ఈ ఓపికకు, ఈ మద్దతుకి నిజామాబాద్ ప్రజలకు ఎప్పటికీ రుణపడి ఉంటారని చెప్పేసి తెలుసుకుంటూ అది వాస్తవమే. ఎందుకంటే ఈ 65-70 కోట్ల రూపాయలతో మొదలైనటువంటి పనులు ఇప్పుడు 203 కోట్ల రూపాయలకు పోయింది. అయితే ఈ విషయాన్ని మేము అధికారుల దృష్టికి తీసుకెళ్ళినప్పుడు మామూలుగా ఎక్కడ అండర్గ్రౌండ్ చేసినా కూడా రోడ్ల రెస్టోరేషన్తో పాటు ఎస్టిమేట్ చేస్తారు. కానీ మొదలు పెట్టినటువంటి పని మధ్యలో ఆగిపోయింది. ఆ కాంట్రాక్టర్ ఇబ్బంది పడి వెళ్ళిపోయినటువంటి మాట వాస్తవమే. ఆయన రకరకాలైనటువంటి ఇబ్బందులకు ఇక్కడ గురైంది కాబట్టి మధ్యలో ఆపేసి వెళ్ళిపోయిండు. ఆ మధ్యలో ఒక 5-6 సంవత్సరాల స్కీమ్ ఆగిపోయింది. దాని తర్వాత ఇప్పుడు మళ్ళీ పునరుద్ధరణ చేసేటప్పుడు ఇంకా కాస్ట్ ఎక్కువైపోతుంది, శాంక్షన్ కాదని చెప్పేసి వాళ్ళు చేసింది. కానీ ఒకవేళ వాళ్ళు ఎస్టిమేట్ చేసి ఉంటే ఒక 50-60 కోట్ల రూపాయలు ప్యాచ్ వర్క్ చేస్తున్నాం, 30 కోట్ల రూపాయలు ప్యాచ్ వర్క్ చేస్తున్నాం. కానీ 130 కోట్ల రూపాయలతో ఇప్పుడు మేము రోడ్లు చేస్తా ఉన్నాం. ఆ విషయాన్ని మనం గుర్తించుకోవాల్సినటువంటి అవసరం ఉంది. ఎందుకంటే మొన్న నేను చూసిన ఒక వార్త ఈ రోడ్ల రెస్టోరేషన్ లేకుండా ఎస్టిమేట్ చేసిరనే మాట అది వాస్తవమే. కానీ ఒకటి గమనించాల్సింది ఏంటంటే 15 నుంచి 20 కోట్ల రూపాయలు రెస్టోరేషన్లు ఉండే, కానీ మేము 130 కోట్ల రూపాయలతోని రోడ్లు పునరుద్ధరణ చేస్తున్నాం. అది కూడా మున్సిపల్ డబ్బులే, ఇది కూడా మున్సిపల్ డబ్బులే. కానీ దీంట్లో ఇంకో వాస్తవం కూడా మనం గమనించాలి. రోడ్ల పునరుద్ధరణ కోసం మనం వచ్చినటువంటి 145 కోట్ల రూపాయల్లో 10 కోట్ల రూపాయలు ఇది ఆల్రెడీ పబ్లిక్ హెల్త్ తీసుకోవడం వచ్చింది. ఆజ్ నిజామాబాద్ శహర్ మే ప్రెస్ భయం కు లేకే ఏక్ స్టడీ టూర్ కే నామ్ సే హమ్ సుబహ సే ఆజ్ నిజామాబాద్ శహర్ మే దౌరా కర్ రహే హై. हम ये दिखाना चाहते हैं हमारे भाइयों को और निज़ामाबाद के जनता को ये दिखाना चाहते हैं कि निज़ामाबाद में कैसे काम चल रहा है. क्योंकि बार बार हम कह रहे थे कि 100 करोड़ का जीवो आए, 145 करोड़ का जीवो आए और 200 करोड़ का जीवो आए. मुझे मालूम है लोग ये सोच रहे हैं कि जैसे पैसे ला रहे हैं लेकिन ये कहाँ जा रहे हैं. टूटा हुआ रोड और ख़राब रोड और धूल उठ रहा है लेकिन ये पैसे कहाँ जा रहा है. ये हम दिखाने के लिए हमारा प्रेस भाइयों को लेके गए, यहाँ मीडिया लोगों को लेके गए और वो लोग देख चुके हैं इसका बैकग्राउंड काम कैसा चल रहा है, कहाँ कहाँ चल रहा है. और कभी ऐसा नहीं हुआ कि एक साथ 800 करोड़ किसी शहर में लगाया, वैसे निज़ामाबाद में कभी आज तक नहीं हुआ. मेरे ख्याल से शायद आगे होते भी नहीं होगा. आज जैसे अंडरग्राउंड ड्रेनेज का काम चल रहा है, साथ में
मिशन भगीरथा का भी काम चल रहा है और साथ में अमृत स्कीम का भी काम चल रहा है। तीन एक साथ चलने के बहुत प्रॉब्लम हो रहा है। रोड्स को तोड़ के पाइपलाइन बना के रिस्टोरेशन करने में थोड़ा प्रॉब्लम हुआ है, लेकिन आपको मैं वादा करता हूँ, मैं इससे पहले भी मैं वादा किया हूँ, अभी भी मैं वादा कर रहा हूँ कि जुलाई 25 के पहले पूरे रोड्स आपको रिस्टोर हो जाएंगे। अभी आज यही रोड से हम बाबन साहब पहाड़ी से और यहाँ पे नागारम टू बेडरूम हाउस को आए और STP 1 देखे, STP 2 देखे। दो महीने पहले यहाँ पे कोई आए और अभी देखे काफ़ी फ़र्क हो गया। 60 फीट का हम नया रोड बनाए और जैसे कि तकरीबन रोड्स अभी काम चालू है और जैसे बोधन रोड है और पवन टाकिस के रोड है, एक महीने के अंदर बोधन रोड तो कम्प्लीट हो जाएगा और जैसे वाइडनिंग काम पवन टाकिस के बोले थे वो भी कम्प्लीट हो जाएगा। और अभी साथ में जो हम नया कब्रस्तान की बात किए वो भी टेंडर हो गया है, ये 4 से 5 महीने के अंदर कब्रस्तान भी पूरा हो जाएगा। ये काम दिखाने के लिए, जो भी काम निज़ामबाद शहर में चल रहा है आपको दिखाने के लिए, मतलब निज़ामबाद की जनता को दिखाने के लिए हमारा मीडिया भाइयों को हमने साथ में लेके गया है और वो भी काफ़ी सेटिस्फाई हो गया है। और काफ़ी लोग मुझे बोले थे अंडरग्राउंड ड्रेनेज काम चालू करने से पहले कि ये बड़ा सवाल है, पिछले भी काफ़ी प्रॉब्लम हुआ जो लीडर्स थे, आप बड़ा सवाल लेके चल रहे हैं। लेकिन और शेर पे सवारी भी बोले थे, लेकिन मैं भी तैयार हूँ, मैं सवारी करने के लिए इस निज़ामबाद को कुछ सुधारने के लिए मैं तैयार हूँ करके मैं निकला हूँ। पीछे हटने का कोई सवाल ही नहीं है, हम ज़रूर इसको करके दिखाएंगे। और निज़ामबाद की जनता को मैं सबसे बड़ा शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ क्योंकि मुझे जिताया है, 5 साल का हुकूमत दिया है और हमारे CM साहब ने जब भी सर्वे किए तो मुझे डिस्ट्रिक्ट में टॉप लेवल में मुझे खड़ा किया है। और ये जानते हुए भी, क्योंकि टूटा हुआ रोड्स है, धूल भी है, उसके बावजूद भी मुझे डिस्ट्रिक्ट टॉप में लिखा है, मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और उसी दिल से मैं काम कर रहा हूँ, जैसे कि मुझे और आगे 5 से 5 साल कैसे जीतना है और 10 साल हुकूमत में कैसा रहना है, ये नहीं है मेरा। जो 5 साल मुझे जिताया है वो 5 साल कैसा निज़ामबाद की जनता का सेवा करेंगे और 50 साल ताकि वो याद करेंगे। अंडरग्राउंड ड्रेनेज कब हुआ, गणेश बिगाड़ा साहब जो MLA थे, ये मिशन भगीरथा का काम हुआ, ये 50 साल तक पानी कैसे पी रहे, हमारा बच्चों का आज तक कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा, ये गणेश बिगाड़ा का टाइम पे हुआ। ये मैं लोगों को एक गिफ्ट देना चाहता हूँ। तो जो मुझे प्यार से और जो तकलीफ आपको हुआ टूटा हुआ रोड से, उसको मैं माफ़ी चाहते हुए और ज़्यादा आपको ये तकलीफ और आगे नहीं देंगे। एक महीने के अंदर आपको बोधन रोड, जितने भी मतलब निज़ामबाद में मेन रोड रहेंगे उसके सुधार देंगे और जुलाई 25 से तकरीबन रोड निज़ामबाद में 90-100% तो रोड पक्का हो जाएगा। और जो ये मेरे साथ जो बर्दाश्त कर रहे हैं, निज़ामबाद शहर के साथ जो बर्दाश्त कर रहे हैं, सबको माफ़ी मांगते हुए शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। खुदा हाफिज़। जय तारा। बाबन साहब के पहाड़ी में रोड बहुत अच्छा बना, ब्रिज बहुत छोटा हो गया है, उसका कुछ प्लान है? वहाँ पे प्राणहिता चेवेल्ले का जो अभी केनाल है वो केनाल वाइडनिंग किया जा रहा है, उसमें ब्रिज सैंक्शन भी है, साथ साथ में ब्रिज बनेगा। जो छोटा ब्रिज पुराना है उसको साइड वॉल्स बना के हमने टेम्पररी एडजस्टमेंट तो किया है, जैसे केनाल बनेगा उसके साथ में बड़ा ब्रिज भी बनेगा, वो डबल ब्रिज बनेगा। Thank you.
మంచి ఖాళీ కట్టిస్తా అని చెప్పి నన్ను చూసిరా మీరు అందరు అందరూ తీసుకొచ్చిన మీకు ఇంత పెద్ద రోడ్డు అడిగి చేపించిందా ఇంతమంది ఇప్పుడు అయిందా అనే సాలే ఇప్పుడు రోడ్ ఇడికెళ్ళి రోడ్డు కావాలి మర్చిపోతాను మర్చిపోలేదు అయితే రోడ్డు మధ్యలో ఆపి వెళ్ళిపోతాం అంటారు సార్ ఇప్పుడు ఇంకొక ఇళ్ళని మంచి కట్టిస్తామని ఇంకా బాగుంటాడు బాగుంటాడు ఇంకా బాగుంటాడు డ్రైనేజ్ ఇస్తా కరెంట్ ఇస్తా మంచి కాంక్రీట్ రోడ్ వేపిస్తా చూడు ఎట్లయితుందండి మీకు అంటనే బ్రహ్మాండంగా ఇస్తా మీరు అలానే ఉంటాయి అదృష్టమేందిరికేనా అందరి లెక్క లేదు మీకు మంచి చుట్టూ గుట్టలు ఉన్నాయి కాబట్టి మీకు వేరే దారి పోవడు వేరే లారీలు వేరే బస్సులు వేరే అక్కడ పోవడం దుమ్మొచ్చు పరీక్ష ఉండదు ఇక మీకు జీవితాంతరం ఇక మీకు మంచి కట్టుకొని ఉంటే ఫస్ట్ క్లాస్ మీరు ఉండదు మీకు చెప్తే అనవసరంగా ఎవరు అని చెప్పిన మాట చూసి మీరు పరీక్ష కట్టిస్తాడు కట్టిస్తాం పంపిస్తాను సర్వే చేస్తాం ఏదైతే కట్టుకుంటా బ్రహ్మాండం కట్టిస్తాం ఇల్లు దగ్గర పైసలు నీకు అది కావాలి ఇది కావాలి కావాలి కదా అది కాకపోతే ఇంకో పది వేస్తే నీకేం పది చలో thank you.
निज़ामाबाद शहर में सबसे पुराना कब्रिस्तान जो गांधी चौक में है, हम वहाँ पे हम विज़िट के लिए आए हुए हैं। हमारा भाई लोग यहाँ पे बुलाने से हम लोग आए यहाँ पे। एक विज़िट देखने के बाद जो अंदर जाने का मेन रोड है तो मट्टी का रोड है, वहाँ पे सीसी रोड चाहिए करके वो लोग रिक्वेस्ट किया है। उसका एस्टिमेशन हमने निकलवाया है म्यूनसिपल इंजीनियर्स को बुला के। अभी 10 लाख रुपये का एस्टिमेशन निकला है मेन रोड के लिए। हम अभी 10 लाख रुपये हमारा CDP फंड से देने के लिए ऐलान कर दिया है और इमीडिएटली वो यही हफ्ता में, ये अगले हफ्ता में काम शुरू कर देंगे। और इसके अलावा भी लोकल कॉरपोरेटर, उन्होंने पूछा है कि जैसे दिल्ली में एक शेड के बारे में वो पिक्चर्स बताए थे, वो भी अगर है तो दुकाल में काम को आएगा। मैं उनको वादा किया हूँ जल्द से जल्द, अगर फंड्स कहाँ से निकलता है देख के वो भी हम ज़रूर करने के लिए हम वादा कर रहे हैं। 10 लाख रुपये मेरा CDP फंड से जो अभी दिया गया है वो इमीडिएटली काम चालू होगा। और साथ साथ में आपको पूरा ही निज़ामाबाद शहर के लिए 4 एकड़ में नया जो कब्रिस्तान बना रहे हैं धर्मपुरी हिल्स के पास, और सब लोग जानते ही हैं क्योंकि मैं अभी अफजल भाई से, यहाँ से पुराने लोग से मैं पूछा हूँ, ये 400 साल पुराने का कब्रिस्तान है तो वहाँ पे ये 9 एकड़ का है, 4 एकड़ का पूरा ही नया हम बना रहे हैं, जहाँ पे एक भी कोई ये नहीं है, तो अच्छी जगह है। तो 3 करोड़ रुपए से वो बना रहे हैं। और हमारा भाइयों को हम साथ में रहेंगे, और भी कुछ चाहिए तो ज़रूर उनका भाई बन के हम रहेंगे। और जय तेलंगाना। राइट भाई, फोन रख दो। हाँ भाई, कहाँ है मना बेटा? चलो भाई, आप बोल सकते हैं, आप बोल लो। चलो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ पाकिस्तान वाकई बोधन रोड MLA भीगाला गणेश गुप्ता साहब तशरीफ लाए थे। उन्होंने यहाँ पर CC वर्क के लिए 10 लाख सैंक्शन करे हैं। मैं अपनी कमेटी की जानिब से तमाम कायदीन का, ख़ासतौर से इमरान शहजाद साहब का और तमाम TRS कायदीन और 25 कायदीन का शुक्रिया अदा करता हूँ, जो MLA साहब से काउंसलिंग करें, डिप्टी मेयर साहब का भी MLA साहब से काउंसलिंग करें और यहाँ पर कब्रिस्तान के लिए CC रोड सैंक्शन करें। साढ़े 6 बजे से सहाफ़ियों के साथ अर्बन MLA बीघाला गणेश गुप्ता साहब ने निज़ामाबाद के डेवलपमेंट का दौरा किया, उसके साथ साथ निज़ामाबाद करीम कब्रिस्तान के अंदर दौरा किया और गेट से लेकर ईदगाह तक का जो CC रोड का जो काम था उसका अप्रूवल दिया 10 लाख का, उनके अपने फंड से दिया है और इंशाल्लाह अगले हफ्ते से काम भी इसका शुरू हो जाएगा। और ईदगाह के जो कमेटी के सदर खान साहब अफजल खान साहब ने एक पुरानी जगह जो आधी एकड़ करीब करीब जो थी जिसमें गड़ा था उसके लिए भी एक नुमाइंदगी दी थी, उसको भी फौरी तौर पे मंजूर किया। 300 से 400 लारी के बीच में मोरम की ज़रूरत थी वहाँ पर, वो भी काम जल्द से जल्द शुरू हो जाएगा। इसी तरह 2 बेडरूम हॉल के स्कीम के अंदर भी कई लोगों को MLA साहब ने वादा किया है कि अकोमोडेट करेंगे उसके अंदर। और बोधन रोड का जो काम है जिसके ऊपर 3-4 महीने से जो काम चल रहा है, जिसमें 3 अहम काम चल रहे हैं, एक तो अमृत, एक दूसरा मशीन भगीरथा और UGD, ये 3 काम की वजह से देरी हो रही है, इसी वजह से काम में थोड़ी ताखिर हुई है इंशाल्लाह। मगर मई के पहले पहले, मार्च के अप्रैल के इंडिया मई के पहले पहले ये काम सारे मेन रोड के जो है मुकम्मल हो जाएंगे। तकलीफ़ हो रही है, हमको भी तकलीफ़ हो रही है, हम भी भोजन रोड पर रहते हैं, मगर इंशाल्लाह तकलीफ़ के बाद ही राहत है, थोड़ा सब्र कीजिए। और MLA साहब ने खुद जिम्मेदारी ली है इस काम की, किसी और को ना बोले, कोई कारपोरेटर को ना बोले, कोई लीडर को ना बोले, इसका अच्छा भी हुआ तो मैं ज़िम्मेदार हूँ, बुरा भी हुआ तो मैं ज़िम्मेदार हूँ, ये बात को जहन में रखते हुए MLA साहब बहुत कोशिश कर रहे हैं, काम इंशाल्लाह मई से पहले पहले पूरा हो जाएगा।
काफ़ी डेवलपमेंट्स आ रहे हैं। बाबा साहब की पहाड़ी के पास का जो रोड है 60 फीट की रोड, वो भी काम चल रहा है। ब्रिज भी बहुत जल्दी आ रहा है, बाबा साहब पहाड़ी का ब्रिज भी 60 फीट 70 फीट का ब्रिज भी आ रहा है। बोधन रोड से गौशाला से आपको वर्नी रोड तक आप जा सकते हैं 6 से 8 मिनट में। वैसे कुछ रोड भी बन रहे हैं निज़ामाबाद, क्या तेलंगाना क्या पूरे इंडिया में जो स्ट्रीट लाइट्स नहीं है वैसे स्ट्रीट लाइट्स निज़ामाबाद में MLA साहब ने अप्रूव किए हैं। तो इंशाल्लाह हमारा निज़ामाबाद, नया निज़ामाबाद MLA साहब के सदारत में, MLA साहब के जो है डेवलपमेंट के जो आइडियाज में बहुत अच्छा बनेगा। थोड़ा सा सब्र कीजिए। जय तेलंगाना, सुनहरा निज़ामाबाद बनेगा इंशाल्लाह। और जैसा MLA साहब को लोगों ने, आज मीडिया वालों ने, तेलुगु मीडिया वालों ने आज एक बस भर के हमने कई जगहों पर दौरा किया है, तो कुछ लोगों ने साहब को एक नाम दिया है कि डेवलपमेंट स्टार, डेवलपिंग स्टार, इस तरह कुछ नाम दिया है उनको। तो वो काम में बहुत ज़्यादा सीरियस है। थोड़ा बेचैनी है लोगों में कि बोधन रोड के लिए धूल उड़ रही है, ये उड़ रही है। थोड़ा सा सब्र करेंगे तो इंशाल्लाह काम जल्दी जल्दी हो जाएगा। मई तक इंशाल्लाह रोड बन जाएगी।